हे एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल हनी लाइफ एंड स्टाइल। और आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ ममाअर्थ आलमंड हेयर ऑयल, आलमंड हेयर शैम्पू एंड आलमंड कंडीशनर। अगर आप हेल्दी हेयर ग्रोथ चाहते हैं तो आप तीनों को साथ में यूज करिए और फिर देखिए कि आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है या नहीं। सबसे बेस्ट पार्ट ऑफ इसका ये है कि ये कोल्ड प्रेस्ड आलमंड ऑयल है और विटामिन ई के साथ है, जो बिल्कुल केमिकल फ्री है, मिनरल फ्री है, सिलिकॉन फ्री है और डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है। ऑयल को पूरे स्कैल्प पे अप्लाई करिए और इसे ओवरनाइट छोड़ दें या फिर कुछ घंटे तक अपने बालों में रहने दें। ये डीपली हेयर और स्कैल्प को नरिश करता है, साथ में प्रीमेच्योर हेयर ग्रे से बचाता है। ऑयलिंग यूज करने के बाद हमें यूज करना है ममाअर्थ आलमंड शैम्पू, जो हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, डीपली क्लीन करता है हेयर को और नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है, जो सबसे बेस्ट पार्ट है इसका। शैम्पू यूज करने के बाद अपने भीगे बालों पे ही हमें कंडीशनर यूज करना है। ये हेयर को डीपली नरिश करता है और हेयर ब्रेकेज को रिड्यूस करता है, साथ में ये हेयर को सॉफ्ट और स्मूथ बना देता है। ये मार्केट स्टोर पे भी अवेलेबल है और आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हो। डायरेक्ट मामाअर्थ के वेबसाइट पे भी इसे बाय कर सकते हो या फिर नायका, अमेजॉन या फिर purple.com या कई सारे वेबसाइट हैं जिस पे ये अवेलेबल है। और हाँ, अगर आप ये मेरी कूपन कोड को यूज करते हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। सो टिल देन, बाय बाय।